हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सचिन कुमार और आप देख रहे हैं सचिन फैक्ट ऐप। क्या कोई इंसान अपनी चमड़ी को 1 फीट से भी ज़्यादा खींच सकता है? जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना। कैरी टूनर के पास दुनिया की सबसे अधिक खींचने वाली त्वचा है। वह अपनी त्वचा को 15.8 सेमी की लंबाई तक खींच सकते हैं। नंबर 2, एक लड़की जिस पर 15 साल की छोटी सी उम्र में एसिड से हमला किया गया, लेकिन उसने हार नहीं मानी और एसिड अटैक पर बोलने लगी। अब वह पूरी दुनिया में एसिड सर्वाइवर की आवाज़ हैं। नंबर 3, पोलैंड में एक अजीबो-गरीबो घर है जिसके आर्किटेक्ट सोजित और जेल्सी ने 2004 में बनाया था। इसको बनाने का आइडिया उन्होंने किसी परियों की कहानी की किताब में बनी ड्राइंग से आया था। इस घर को द क्रॉकेट हाउस नाम से भी जाना जाता है। क्या आप यह घर देखना चाहेंगे? नंबर 4, धरती पर आज तक का सबसे बड़ा सांप टिटोनोवा था जिसकी लंबाई 42 फीट और वजन 1135 केजी था। नंबर 5, मैड्रिक एकमात्र ऐसा पौधा है जिसकी शक्ल इंसानों से मिलती है तथा इसे काटने पर रोने की आवाज़ आती है। यह पौधा अफ्रीका में पाया जाता है। तो कैसी लगी आपको यह वीडियो, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो हमें कमेंट में लिख के ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें। ऐसे ही हम फैक्ट्स वीडियो अपलोड्स करते रहते हैं। थैंक यू सो मच।